6. Balance in nature, part first. Balance in nature, part first. It is very important to balance in nature. First see spheres of earth. Spheres of earth. Living and non-living things on the earth are divided among four parts. See in this figure. Spheres of earth. Living and non-living things are divided into four parts. Four spheres means. First is lithosphere. Second is hydrosphere. Third is atmosphere. And fourth is biosphere. So, one by one we will take the information of this lithosphere. The word litho means rock. This part of the earth includes land, the mountains, plains and valleys present on the land. Lithosphere mein rocks aate hain, mountains aate hain, land aati hai, plains aate hain aur valleys aate hain. Ab hydrosphere mein kaun si cheezein aati hain dekhenge. The word hydro means water. This part of the earth includes all the water bodies such as seas, rivers, lakes and oceans. इसमें सब water bodies आती हैं. अब atmosphere में कौन से आते हैं? The word atmo means air. It is a layer of gases such as oxygen, nitrogen and carbon dioxide that surround the earth's surface. अब atmosphere में gases आते हैं, oxygen, nitrogen और hydrogen जैसे gases, और वो जो कि earth को surrounded हैं. अब biosphere. The word bio means life. All living things on the earth like plants, animals and human beings come under this sphere. They are present on all other spheres of the earth. All the living and non-living things in these spheres interact with one another to maintain a balance in nature. Interact means to have an effect on one another. Ek dusre ke upar effect karte hain. बायोस्फीयर में के जो भी लिविंग थिंग्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर इफेक्ट करते हैं. तो हम देखेंगे अब फूड वेब किस तरीके से इफेक्ट करते हैं ये हम जानेंगे. फूड वेब में ऑल लिविंग थिंग्स ऑन अर्थ आर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर फॉर फूड. फॉर एग्जांपल प्लांट्स आर ईटन बाय अ ग्रास हॉपर. प्लांट्स आर ईटन बाय अ ग्रास हॉपर. A grasshopper is eaten by a frog. A frog is eaten by a snake. And a vulture eats a snake. तो इस तरीके से ये food web तैयार हुई है. This results in a formation of a chain called the food chain. In any food chain, the most important role is played by plants because they can make their own food. So plants are called producers. Plants को producers कहा गया है क्योंकि वो बहुत ही important है कोई भी food chain में. Food chains do not exist independently. They are usually connected with another food chains. The interlinking of many food chains is known as a food web. See figure number 3. This is called food web. क्योंकि फूड चेन इंडिपेंडेंट नहीं रहती है वो हमेशा इंटरलिंक रहते हैं. फॉर एग्जाम्पल अ रैबिट ईट्स प्लांट्स एंड अ फॉक्स ईट्स द रैबिट. बट इन अनदर फूड चेन द रैबिट इज ईटन बाय अ स्नेक. लाइक दिस फूड वेब इज मेड. रिलेशनशिप बिटवीन लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स. तो हमने स्पीयर्स देखे अर्थ के स्पीयर फोर पार्ट्स ऑफ द स्पीयर एंड देन वी हैव सीन द फूड वेब. अब हम देखेंगे कि रिलेशनशिप बिटवीन लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स. द लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स के बीच में क्या रिलेशनशिप है ये हम आज इस लेसन में जानेंगे. लिविंग थिंग्स नॉट ओनली डिपेंड ऑन अदर लिविंग थिंग्स बट ऑल्सो ऑन नॉन लिविंग थिंग्स दैट आर इन नेचर. लिविंग थिंग्स सिर्फ दूसरे लिविंग थिंग्स पर डिपेंड नहीं है बल्कि नॉन लिविंग थिंग्स पे भी डिपेंड है जो कि नेचर में है. एनिमल्स यूज ऑक्सीजन इन द एयर टू ब्रीथ एंड गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड. प्लांट्स यूज दिस कार्बन डाइऑक्साइड अलॉन्ग विद वाटर सॉइल एंड सनलाइट टू मेक देयर ओन फूड.
इन दिस प्रोसेस दे गिव आउट ऑक्सीजन विच इज यूज बाय एनिमल्स। अब जब प्लांट्स खाना तैयार करते हैं सनलाइट में, तो वो सनलाइट यूज करते हैं और फिर इस वो खाना तैयार करने की प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो लेते हैं और ऑक्सीजन बाहर गिव आउट ऑक्सीजन, तो वो ऑक्सीजन एनिमल्स यूज करते हैं। इस तरीके से ये रिलेशनशिप है। व्हेन एनिमल्स एंड प्लांट्स डाई दे आर डिकम्पोज्ड बाय वेरी स्मॉल जर्म्स दैट आर प्रेजेंट इन द सॉइल। अब जब एनिमल्स और प्लांट्स मर जाते हैं तब उनका डिकम्पोजिशन होता है जर्म्स से जो कि सॉइल में रहते हैं। ड्यूरिंग दिस प्रोसेस दे रिलीज न्यूट्रिएंट्स इनटू द सॉइल। अब इस प्रोसेस में वो न्यूट्रिएंट्स देते हैं सॉइल को विच हेल्प द प्लांट्स टू ग्रो। जो ये न्यूट्रिएंट्स हैं उन्हें यूज करके प्लांट्स ग्रो करते हैं। दिस प्रोसेस टेक प्लेस कंटिन्यूसली एंड हेल्प मेंटेन अ बैलेंस इन द एनवायरनमेंट। अब ये प्रोसेस चलती रहती है और इस तरीके से नेचर में बैलेंस होता है। देखिए आपको इस फिगर में दिखाया है लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स इंटरैक्ट विद ईच अदर, किस तरीके से प्लांट जो है वो सनलाइट यूज करते हैं और फिर उनका खाना, वो जो ऑक्सीजन बाहर छोड़ते हैं उसे एनिमल्स यूज करते हैं। अब जब डेड एनिमल्स डिकम्पोज हो जाते हैं सॉइल में से तो प्लांट्स यूज दिस मटेरियल्स इन सॉइल टू ग्रो। इस तरीके से बैलेंस रहता है नेचर में, तो एनवायरमेंटल बैलेंस। अब एनवायरमेंट में किस तरीके से बैलेंस रहता है ये हम इस वीडियो में देखेंगे। ऑल लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल टू मेंटेन अ बैलेंस इन द एनवायरमेंट। इवन इफ वन ऑफ देम इज मिसिंग दिस बैलेंस विल बी डिस्टर्ब। एक भी अगर पार्ट मिसिंग रहा, एक भी लिविंग और नॉन लिविंग थिंग मिसिंग रहा, तो ये जो बैलेंस है एनवायरनमेंट का वो डिस्टर्ब हो जाता है। इफ देयर आर नो प्लांट्स देयर विल बी नो लाइफ ऑन अर्थ। अगर प्लांट्स नहीं रहेंगे तो लाइफ ही नहीं रहेगी अर्थ के ऊपर। दिस इज बिकॉज प्लांट्स गिव आउट ऑक्सीजन दैट एनिमल्स एंड ह्यूमंस नीड। इफ देयर आर नो एनिमल्स plants will die because they will not get carbon dioxide which humans and animals give out। और अगर animals और नहीं रहेंगे तो plants भी मर जाएंगे, क्योंकि animals के द्वारा जो carbon dioxide plants को मिलता है वो नहीं मिलेगा तो plants मर जाएंगे। तो इस तरीके से ये दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है। और प्लांट्स किस तरीके से एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है, और एनवायरमेंटल बैलेंस हम देख रहे थे कि किस तरीके से एनवायरमेंटल बैलेंस खराब हो सकता है, तो हम दूसरा पार्ट जानेंगे उसका। अदर इम्पोर्टेंट thing that all living things need is water. The water on the earth does not finish even after we have used so much of it. This is because it keeps getting replenished due to the water cycle. Replenished means to be filled up again. अब water हम कितना पानी use करते हैं फिर भी पानी खत्म नहीं होता, ये इसकी वजह से क्योंकि जो वाटर साइकिल है, देखिए इस आपको पिक्चर में दिखाया है कि वाटर साइकिल की वजह से पानी रिप्लेनिश्ड होता है, क्यों वापस फिल होता है। द वाटर दैट इवेपोरेट्स फ्रॉम द वाटर बॉडीज फॉल्स बैक टू अर्थ एज रेन। जो वाटर इवेपोरेट होता है क्लाउड्स में वो वापस से रेन बनकर अर्थ पर आता है, तो इस वाटर साइकिल की वजह से हमें कभी पानी की कमी महसूस नहीं होती। फूड चेन्स एंड द फूड वेब आल्सो हेल्प इन मेंटेनिंग बैलेंस इन नेचर बाय कंट्रोलिंग द पॉपुलेशन ऑफ ऑल लिविंग थिंग्स।
फॉर एग्जाम्पल इन द फूड चेन ऑफ प्लांट्स डियर लॉयन, इफ लॉयंस आर नॉट देयर देन द पॉपुलेशन ऑफ डियर विल इंक्रीज एंड दे विल ईट मोर प्लांट्स. एज अ रिजल्ट ऑफ दिस देयर विल बी फ्यूअर प्लांट्स, देयर विल बी नॉट बी इनफ फूड एंड ऑक्सीजन फॉर एनिमल्स एंड ह्यूमंस टू लिव. जैसे कि अगर फूड चेन में हमने देखा कि पॉपुलेशन अगर डियर का बढ़ जाता है तो ऑटोमेटिकली अगर लायंस नहीं रहेंगे तो डियर का पॉपुलेशन बढ़ेगा, और डियर का पॉपुलेशन अगर बढ़ता है तो वो ज़्यादा प्लांट्स खाएंगे, और ज़्यादा प्लांट्स खाने की वजह से अर्थ के ऊपर प्लांट्स की कमी हो जाएगी और हमें ऑक्सीजन जो मिलता है प्लांट्स से वो नहीं मिलेगा. तो एनिमल्स और ह्यूमंस कैसे रहेंगे अर्थ के ऊपर, कैसे रहेंगे? तो इस तरीके से ये सब एनवायरमेंटल बैलेंस एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है. तो स्टूडेंट्स, आई होप यू कैन अंडरस्टैंड द लेसन बेटर. टिल अवर नेक्स्ट वीडियो, गुड बाय.